वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त हमें स्टूडेंट टेस्ट देने लगी है। बेटा आप अपना तारुफ करवा दें ज़रा। जी, मेरा नाम ज़ीनत मुर्तज़ा है और ये मेरा दूसरा टेस्ट है। अच्छा बेटा, आपसे एक क्वेश्चन भी हमने करना है। आप मुझे ये बता दें कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में बनी हुई फ़ाइल को क्या कहा जाता है? डॉक्यूमेंट्स कहा जाता है। ठीक है, शाबाश। बस आप बेटा टाइप करना शुरू कर दें। देखते हैं कि आप हमें क्या स्कोर देते हैं। ये आपकी टॉप रो है। जी शाबाश जीनत बेटा। यस यस, इधर जी। स्कोर ज़रा बोल दें, स्कोर क्या है? 39। ये तो फिर वही मामला हो गया है बेटा जो सोनिया के साथ हुआ है। जी सर, आप 45 तक पहुंच गया था मेरा। 45 तक एक मौका और दिया जाए आपको। सिर्फ शॉर्ट पे आपने लिखना है, सिर्फ शॉर्ट पे। फटाफट ये बोर्ड कंप्लीट हो जाएगा। रीटेक इसमें कोई नहीं है। नहीं, नॉर्मल नहीं, शॉर्ट पे जी। शाबाश। यस जी, इसे फटाफट कंप्लीट कर देंगे आप। यस 36। ओहो बेटा 36। खैर फिर टाइप कर सकती हैं आप एक दफ़ा, कोई हर्ज नहीं है। बस ये लास्ट मौका है। हाँ हाँ, रीसेट कर लें, रीसेट कर लें। शाबाश, लेने आ गए हैं। ओहो, कंप्लीट कर लें जी एक दफ़ा इसे। चलें छोड़ दें फिर बेटा।